अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज मैं और शाह साहब आए हुए हैं एक मेडोज़ के ऊपर और हम एक मेडोज़ को एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो यहाँ पर काफ़ी जो है वो जंगल नुमा जगह है जहाँ पर काफ़ी सारी जो है वो दरख्त है। एक तो यहाँ पर इस सीज़न में पोलन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो पोलन बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर साइड में ये थेम्स रिवर है, तो थेम्स रिवर भी सारा भरा हुआ है। और जो है ये लोकेशन आप ज़रा देख लें, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त लोकेशन है। तो आज हमारा बैंक हॉलिडे था, तो इस बैंक हॉलिडे में हमने कोशिश की है कि हम थोड़ी सी नई जगह एक्सप्लोर कर लें ऑक्सफोर्ड के अंदर।